अस्सलाम वालेकुम मैं मोहम्मद लाला आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल महमुदुल्ला ऑफिशियल आज हम बात करने वाले हैं लेक्सिकल रिलेशन ले, रन के बारे में तो ले, लेक्सिकल रिलेशन आर वन ऑफ़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट सीमेंटिक रिलेशनस यहाँ पर के सीमेंटिक रिलेश रिलेशन है सीमेंटिक रिलेशन का क्या मतलब है यहाँ पर लेक्सिकल रिलेशन सीमेंटिक रिलेशन है तो सीमेंटिकमेंटिक में हम स्टडी करते हैं वर्ड्स की मीनिंग को लिहाजा लेक्सिकल रिलेशन रिलेशन शिप में भी हम वर्ड्स की मीनिंग को डिस्कस करते हैं एक पहलू इसका ये हुआ तो एट एक्सप्लन द रिलेशनशिप बिटवीन द वर्ड्स दैट हाउ वर्ड्स हाउ हाउ डू वर्ड्स रिलेट विद द ईच अदर कि ये सीमेंटिक रिलेशन है वर्ड्स की मीनिंग को हम इस इसमें डिस्कस करते हैं लेकिन किस तरह से कि दो वर्ड्स के दरमियान दो वर्ड्स या हज़ार वर्ड्स जितने भी वर्ड्स होते हैं इसमें क्या रिलेशनशिप है आपस में क्या रिलेशन है तो एग्ज़ाम्पल को कुछ एग्ज़ाम्पल को पढ़ते हैं कि वर्ड्स के दरमियान रिलेशनशिप का क्या मतलब है किस तरह होता है यह रिलेशनशिप वर्ड्स के दरमियान एक होता है कंसील और हाइड दोनों का मीनिंग है छुपाना तो सेम मीनिंग हुआ दोनों का तो ऐसे दो वर्ड्स जिसके दरमियान सेम मीनिंग हो तो इन वर्ड्स को हम कहते हैं सिनोनम्स सिनोनम्स और इस अमल को हम कहते हैं जिसमें दोनों वर्ड्स के एक मीनिंग एक हो उसको हम कहते हैं सिनोनिमी और शेलो यानी शेलो और डीप दोनों में शेलो कहते हैं ऐसा वाटर जो कि ज़्यादा गहरा ना हो और डीप ऐसा वाटर जो कि बहुत ज़्यादा गहरा हो शेलो इस अगर कोई और प्रेगमेटिक्स में अगर हम इसको, इसको इस्तेमाल कर ले तो शेलो माइंड पर्सन शेलो माइंडेड पर्सन ऐसे ऐसे इंसान को कहते हैं ऐसे आदमी कहते हैं जिसका दिमाग हर बात पर नहीं खोलता यानी ज़्यादा समझदार ना हो और डीप माइंडेड पर्सन जो कि ज़्यादा समझदार हो इसको हम इस्तेमाल करते हैं यानी दोनों दोनों वर्ड्स में अपोजिट रिलेशनशिप है दोनों वर्ड्स में अपोजिट रिलेशन है तो इस ऐसे दो वर्ड्स जिसमें अपोजिट रिलेशन हो उसको हम कहते हैं एंटोनम्स और इस अमल को हम इस अमल वो अमल जिसमें दोनों वर्ड्स की अपोजिट मीनिंग हो इसको हम कहते हैं एंटोनमी और पाइन पाइन अ काइंड kind ऑफ of ट्री यानी ऐसा ऐसा वर्ड जिसमें जिस जो कि एक बड़ा कैटेगरी हो और इसमें एक दो दू दूसरा वर्ड्स की मीनिंग हम पाते हैं यानी एक बड़ा वर्ड्स जिसमें एक छोटा वर्ड्स को हम स्टडी करते हैं इसको हम कहते हैं इस इन वर्ड्स को हम कहते हैं हाइपोनिम्स है और इस अमल को हम कहते हैं हाइपोनिमी है किस तरह से एक वर्ड्स की मीनिंग हम दूसरे में स्टडी करते हैं पाइन एक ट्री है यानी ट्री तो सारे ट्री होते हैं पाइन पाइन सारों की सारे ट्री में एक ट्री का एक किस्म है यानी हम फॉर एग्जांपल हम इनिमल्स इनिमल्स तो सारे होते हैं लेकिन गॉड सिर्फ एक कैटेगरी को हम स्टडी करते हैं यानी एक बड़ा टर्म जिसमें हम एक छोटे टर्म को स्टडी करते हैं ऐसे अमल को ऐसे रिलेशनशिप वर्ड्स के दरमियान हाइपोनी हाइपोनी कहते हैं इन अमल इस अमल को और इन वर्ड्स जो हम इसमें स्टडी करते हैं इसको हम कहते हैं हाइपोनीम जैसे कि एक फ्लावर होता है फ्लावर फू एक एक रोज़ रोज़ क्या होता है फूल ही होते हैं सारे के सारे फ्लावर्स होते हैं लेकिन हम अगर एक सिर्फ़ एक रोज़ को लेते हैं तो इस अमल को हम कहते हैं हाइपो हाइपोनीमी और इन वर्ड्स को हम कहते हैं हाइपोनीम्स इसमें हम इस अमल का मतलब यह होता है यानी लेक्सिकल रिलेशन का ये मतलब था कि वर्ड्स के दरमियान या तो सेम रिलेशन होता है या अपोजिट रिलेशन होता है या एक बड़ा टर्म होता है इसमें हम छोटे टर्म को स्टडी करते हैं ये रिलेशनशिप का ये मतलब हुआ तो हम सब टॉपिक लेक्सिकल रिलेश रिलेशन में सब टॉपिक क्या होते हैं सिनोनिम्स को हम स्टडी करते हैं इनशाला एंटूनम को हम स्टडी कर लेंगे डिटेल में हाइपोनिमी के हम प्रो, प्रोटोटाइप्स को हम स्टडी करेंगे लेंगे होमोफोन्स को हम स्टडी करते हैं कि किसे कहते हैं होम हमोन हमोनीम्स को हम स्टडी करते हैं और पोलिसमिक को, को हम इंशाल्लाह डिटेल में स्टडी करेंगे और आ ये वीडियो था सिर्फ एक लेक्सिकल रिलेशन के बारे में था कि आपको बेसिक जो कन्सेप्ट है वो समझ आ जाए